तो भैया दिल्ली एयरपोर्ट से एक विमान मुंबई जाने के लिए उड़ान भरती है और उसके सभी यात्री अपनी अपनी सीट पर आराम से बैठे रहते हैं। तभी एक आवाज आती है, अटेंशन प्लीज, मैं आपका पायलट हूँ और हमारे साथ यात्रा करने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। मौसम साफ है। पायलट साहब अपना माइक बंद करना भूल जाते हैं और फिर से आवाज आने लगती है, ओ माय गॉड, मर गया मर गया मर गया। अब यात्री अपने पायलट को ऐसा चीखता चिल्लाता देख बहुत ज्यादा डर जाते हैं। कुछ तो भगवान से प्रार्थना भी करने लगते हैं और थोड़ी देर के बाद ही फिर से आवाज आती है, माफ करिएगा, मैंने गरम गरम कॉफी अपने पैंट के ऊपर गिरा ली, आप मेरे पैंट का हाल देख सकते हैं। तभी यात्री कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं।